I'm here to just show you then how to care your budgie parrots. मेरे पास कुछ पैरट्स हैं। ये मतलब वो पैरट्स नहीं है जो हम देखते हैं आसमान में उड़ते हुए। ये कुछ पैरट्स, इनकी ब्रीड्स अलग होती है। ये स्पेशली जो मतलब इनको पाल सके हैं, ये कुछ वो ब्रीड्स है। इसमें पैराकिट्स आते हैं, बजीज आते हैं, दोनों सिमिलर ब्रीड्स हैं। ठीक है, तो आई हैव 5 पैरट्स। ओके, मेरे पास 5 पैरट्स है जो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ। ठीक है, और इसमें एक मेरा इतना स्पेशल पैरट है, ये वो और 4 से हटके है। ठीक है, इसको हम अपने फिंगर पे बिठा सकते हैं। ठीक है, इसमें एक ये स्पेशल थिंग है कि इसको हमने ट्रेन नहीं किया था। ये बचपन से ही कुछ ह्यूमंस के साथ ज़्यादा घुलना मिलना चाहता था, तो आज मैं आपको अपना पैरट भी शो करूँगा। ठीक है, तो आइए, मेरा केज उस तरफ है। ये पहले मेरे ये पैरट्स जो आप देख सकते हैं, इसमें जो एक आप देख सकते हैं, एक हांडी रखी हुई है, एक मटका रखा हुआ है, उसके अंदर एक फीमेल पैरट है येलो कलर की। वो उसने अभी अंडे दे रखे हैं और वो भी अपने अंडे सेक रही है। ठीक है, और ये जो आप देख सकते हैं, ये जो बड़ा ग्रीन वाला पैरट है, ये मेल है। ये मतलब इस वाला ये वाला पैरट है, इसके साथ पेयरिंग हो रखी है इस फीमेल पैरट के साथ। ठीक है फ्रेंड्स, और बाकी सब आप देख सकते हैं। ये जो और बाकी जो है ना, वो इसी पैरट के बच्चे हैं। ये हमने भी मिक्स कर रखे, क्योंकि जो मैंने बताया ना, वो फ्रेंड जो मेरा दूसरा पैरट है, जो मतलब जो थोड़ा ट्रेंड ऐसा लगता है, वो अलग कर रखा हमने दूसरे पिंजरों से। उसकी थोड़ी तबीयत भी ख़राब है, तो अलग कर रखा है। बाकी आप देख सकते हैं कि हमारे घर के बच्चे दे रखे हैं, इन्हें घर के हैं। अगर हम इनकी केयर अच्छी करें तो ये घर में ही अंडे दे देते हैं और घर में ही इनके अच्छे अच्छे बच्चे निकल जाते हैं। जैसे वो भी हमारी पैरट जो है उठा नहीं सकता, वरना आपको मैं अंडे भी दिखाता हूँ। बाकी ये है मेरा सबसे प्यारा पैरट, इसका नाम कैंडी है। ठीक है गाइज, इसको मैं आपको दिखाता हूँ ये कैसे मेरी उंगली पे आता है। कैंडी, आजा। आप देख सकते हैं कि ये इतना अच्छी तरह भी थोड़ा डर रहा है बाहर आने में। अभी थोड़ा डर रहा है ये, लेकिन आप देख सकते हैं कि ये उंगली पे कितने आराम से आ रहा है। इसको एक बार हम बाहर निकाल के दिखाता हूँ। अभी थोड़ा डर रहा है बाहर आने में ये। अभी दिखाता हूँ, देखिए भाई, इतना प्यारा पैरट आपको कहीं नहीं मिल सकता। येलो कलर का है और ये मेल पैरट है। जैसे इसकी जो चोंच है वो ब्लू है, इससे पता चलता है कि ये पैरट मतलब मेल है या फीमेल है। इनकी ब्रीड है पैराकिट, या आम भाषा में इनको हम बजरी क्या देते हैं, वैसे बजी होता है। ठीक है, तो इतना प्यारा पैरट है। हमने इसको कभी कुछ नहीं सिखाया कि इसको हमारी फिंगर पे बैठना है, कुछ भी कभी नहीं सिखाया। ये अपने आप ही सीख गया। इसका नाम कैंडी है। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से बैठा हुआ है, दूसरे फिंगर पे भी आ जाता है। ये बड़ा प्यारा पैरट है और ना कभी काटता है। ठीक है, बाकी जो इनका फूड है वो आप देख सकते हैं, इनकी कटोरी में रखा हुआ है। ये आपको आम पेट शॉप्स पे अवेलेबल होगा। जो इनके पैरट्स की ये बाजरा टाइप होता है, मतलब इनका छिलका उतार के इनको खाना होता है ये। ठीक है गाइस, बाकी आपको अगर इनको पालना है तो तो मैं आपसे यही एक रिक्वेस्ट करूँगा कि ये आपको किसी भी शॉप से मिल जाएंगे। इनका पेयर 1000 का होता है, 500 का होता है, ये आपको मिल जाएंगे। बट केयर कैसे करें, इनकी सवाल यहाँ उठता है। तो जो इनका फूड है उसमें रेगुलर हमको फूंक मारनी होती है। हमको कम से कम 2 बार, दिन में 2 बार, क्योंकि जो उनका छिलका जो होता है ना, वो उस जो भी हमने बर्तन में डाल रखा होता है उसमें इकट्ठा हो जाता है, तो उससे वो पैर बेचारा खा नहीं पाता। ठीक है, तो वो बरूदा जो होता है उसको छिलके को उड़ाना पड़ता है, और बाकी इसका पानी रेगुलर चेंज करना पड़ता है। ठीक है फ्रेंड्स, बाकी इनको कभी धूप में ना रखें, जितना हो सके इनको अपने थोड़ा पास रखें।